बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल कुकिंग इन फूड वैली। आज कल बहुत ज़्यादा ठंड है, ज़ुकाम, फ्लू, नज़ला की शिकायत आम है और अगर इससे आराम आ भी जाए तो उसके बाद जो खांसी लग जाती है उससे रिलीफ मिलना बहुत मुश्किल हो जाता है। बच्चों में, बड़ों में रात को सोना मुश्किल हो जाता है, इतनी सख्त खांसी लगती है। इसके लिए बड़ा आसान और सस्ता सा नुस्खा लेके आए हैं। बहुत आसान सी रेसिपी लेके आए हैं। बहुत थोड़े से इंग्रेडिएंट्स इसके लिए हमें चाहिए। देसी घी हम इसमें इस्तेमाल करेंगे और नेक्स्ट हमारे पास ये जो ब्लैक किशमिश होती है, काली सौंगी, काली किशमिश, ये हम इसमें इस्तेमाल करेंगे। जितने साल का बच्चा हो उतने दाने आप इस्तेमाल कर सकते हैं और 10 से 12 दाने इसके वैसे काफ़ी होते हैं। छोटे बच्चों के लिए आप उसी रेशो से कम करते जाएं। छोटे बच्चों को भी दे सकते हैं, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, कोई भी इसका नुकसान नहीं है। सबसे पहले हम पैन लेंगे, उसमें हमने शामिल कर दिया तकरीबन 1 टेबलस्पून देसी घी। घी आपका बिल्कुल खालिस होना चाहिए और इसको हम मेल्ट होने देंगे बिल्कुल लो फ्लेम पे। फ्लेम हमने बिल्कुल भी तेज़ नहीं करना। देखिए घी जो है मेल्ट हो चुका है। सौंगी को मैंने धो के इसकी डंडियाँ वगैरह उतार के खुश्क करके रख लिया था, ये हम इसमें शामिल कर देते हैं और बिल्कुल लो फ्लेम पे हम इसको फ्राई कर लेंगे। ये देखिए तकरीबन 2 मिनट लगेंगे और ये जो सौंगी है हमारी ये फूलना शुरू हो जाएगी। ये देखिए, आप देख सकते हैं आहिस्ता आहिस्ता 1 बाय 1 दाने इसके जो है वो फूल रहे हैं। इसी तरह से सारी सौंगी को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे, सारी किशमिश को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये हमारी जो किशमिश है ये फ्राई हो चुकी है, इसको हम कर लेते हैं डिश आउट इस तरह से। और इस्तेमाल आपने इस तरह से करना है कि रात को सोने से पहले आप इसको इस्तेमाल करें। ये किशमिश भी खा लें और ये जो देसी घी है गरम गरम ये भी आप पी लें। और इसके बाद आपने फिर पानी वगैरह नहीं पीना, कुछ नहीं खाना। फिर इसके बाद आप कोशिश करें कि सो जाएं तो इंशाल्लाह बहुत जल्दी बहुत अच्छे नताइज मिलेंगे, फ़ायदा होगा। ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा। इसके साथ ही हमें दीजिए इजाज़त। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।